गाइस, गुड मॉर्निंग। सब कैसे हो आप सब। और यार आज हम निकल चुके हैं इस ईयर के लास्ट राइड पे और मेरा तो फ्यूल अप हो चुका है, बाकी सब फ्यूल अप करवा के आगे चले चुके हैं। और यार मेरा तो लेट हो गया, इसलिए मैं भी निकलता हूँ यहाँ से और बाकी बातें करते हैं रोड पे। सो मिलते हैं। यार मौसम देखो, आगे कुछ दिख ही नहीं रहा, इतना फॉग है। ना कुछ आगे दिख रहा ना कुछ पीछे दिख रहा, बस फॉग ही फॉग दिख रहा। आज सुमित भैया का बर्थडे है, हैप्पी बर्थडे। और बाकी सब हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके हैं, यहाँ पे रुके हुए हैं। छाया भूसा भी आ चुका है। और यहाँ सुमित भैया केक कट कर चुके हैं। देख सकते हैं बैटरी जल्दी डाउन और यार 6R क्या लग रही है ना। ड्रीम बाइक भाई यार, यहाँ पे सब फोटो क्लिक करवा रहे हैं। अच्छा यहाँ मतलब बैठने का तो एक ही जन का है ना, एक ही जन का है, तो दूसरों को बैठा कर चलाएगा तो साउंड चेक कर रहे हो, क्या क्रेजी साउंड कर रहा है। और यार मौसम देखकर तो लग रहा था कि जैसे कोई नहीं आएगा, लेकिन आने के बाद पता चला यहाँ तो बहुत कोई पहले से पहुँचा हुआ है। अभी लोग लेट हो गए हैं। और आज इस ईयर का लास्ट डे है ना, इसलिए शायद बहुत कोई यहाँ होंगे। मौसम को तो देखकर यार लग ही नहीं रहा था, एकदम में लग रहा था 1% भी नहीं कि कोई आएगा। और आप लोगों को पहले से ही एडवांस में ही हैप्पी न्यू ईयर, क्योंकि ये वीडियो तो न्यू ईयर के बाद अपलोड होगा, लेकिन बन तो आज रहा है एक दिन पहले। आज है 31 दिसंबर। और जेटी वाले भैया जो मेरे पिछले ब्लॉग में भी थे, अब धीरे धीरे धूप निकल रहा है। पहले तो लग ही नहीं रहा था ऐसा कि धूप निकलेगा भी, लेकिन धूप निकल रहा। अब मौसम साफ़ हो गया है, वरना जिस टाइम हम वैसे निकले थे और जिस टाइम हम लोग यहाँ PTPS आए उस टाइम तो आप लोग देखे ही होंगे कैसा मौसम था, आगे कुछ दिख ही नहीं रहा था। यहाँ पे सुमित भैया लेन गेम खेलते हुए, और यहाँ पे बाइक का लाइनअप लग चुका है। तो यार और यार यहाँ मेरी बाइक पे सब फोटो क्लिक कर रहा है। क्या हुआ? बुला रहे बिना हैंडल पकड़े खड़ा।
निकल रहे वापस। हम लोग एक राउंड ऊपर जाएंगे, ठीक है? मिलते हैं फिर। मेरे आगे चल रही है एक सिंगल ड्यूक और बाकी सब सुमित भैया ये सब तो सब आगे निकल चुके हैं रांची तरफ और अभी हम पीछे पीछे और अभी हम सिंगल हो चुके हैं। बस मेरे साथ एक है V2 में, वो लोग 2 जने पिलियन आए हुए हैं। यही है जो मेरे साथ आए और यार पूरे V2 में मेटेलिक ब्लू का स्टिकर किया हुआ है और हम भी गए थे साथ में, हम ही बोले थे मेटेलिक ब्लू करवा लो। फर्स्ट में तो पता नहीं लग भी नहीं रहा था कि अच्छा लगेगा या नहीं लगेगा, लेकिन जब हो चुका पूरा उसके बाद तो यार बहुत तगड़ा लग रहा था। मैं उसका भी वीडियो कभी लाऊंगा अपने ब्लॉग पे। अरे वाह, लीन करने का भी अलग ही मज़ा, और जब खास कर जब बाइक में हो मिचलेन का टायर यार, गर्म होने के बाद एकदम मतलब बोलो तो डर ही नहीं लगता, चाहे आप कितना भी लेटा दो। और आज मैंने सोचा था आज इस ईयर का लास्ट डेट 31 दिसंबर, तो आज बहुत सारे राइडर्स सब आएंगे, लेकिन यार कोई नहीं आया। वैसा पूरा रोड ही खाली दिख रहा। आए हैं राइडर्स सब आए हैं, लेकिन वैसा नहीं जैसा हमेशा आते हैं, हमेशा संडे राइड को। लेकिन यार कुछ भी बोलो, आज सब राइडर्स नहीं आए फिर भी मज़ा आ रहा है, क्योंकि पूरा रोड खाली है, भगाते रहो जितना भगाना है। लेकिन सारे राइडर्स लोग आते हैं तो उनके पीछे चलने में मज़ा आता है, सबका लीन देखने में। यार बहुत गंदा गंदा लीन मारते हैं सब। और अभी इंस्टा रील पे एक ट्रेंड चला हुआ है ना, एक ट्रेंड ऑडियो। पहले मारा हमने ये वाला, फिर ये वाला, और ये वाला मार के कर दिया खत्म।